क्या वैसे आपको पता है संसार की सबसे तेज उड़ने वाला पक्षी कौन सा है? और उसकी रफ्तार 180 किलोमीटर प्रति घंटा की होती है और वो जब डाइव लगाती है तब उसकी गति 360 किलोमीटर प्रति घंटा की होती है। आपको पता है वो कौन सा पक्षी है? अगर नहीं पता तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। उससे पहले आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो शुरू करने से पहले आपके लिए पहले है 3 अक्षर का मेरा नाम। पहला कटे तो राम राम, दूसरा कटे तो फल का नाम, तीसरा कटे तो काटने का काम। आप मुझे जवाब कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। संसार की सबसे तेज उड़ने वाला पक्षी बाज है जो 180 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उड़ सकती है। जब यह डाई लगाती है तब इसकी गति 360 किलोमीटर प्रति घंटा की होती है। चलिए पहले का जवाब दे देता हूँ। पहले का जवाब है आराम। ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।